तो पिछले वीडियो में हम लोग होम रो का प्रैक्टिस किए थे, होम रो वर्ड्स प्रैक्टिस किए थे। तो इस वीडियो में अपर रो प्रैक्टिस करेंगे। अपर रो का प्रैक्टिस करेंगे, आपको सीखना है तो आप MS वर्ड पे जाकर सीख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे प्रैक्टिस करना है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करना है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद ड्यूरेशन में आपको बोला था 15 मिनट से ज़्यादा को आपको सिलेक्ट करना है, लेकिन यहाँ पे शॉर्ट वीडियो बनाना है, छोटा वीडियो बनाना है, आपको बोरिंग महसूस ना हो, इसलिए मैं यहाँ पे 2 मिनट सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद इंटर करना है डबल। उसके बाद यहाँ से आपको प्रैक्टिस स्टार्ट कर देना है, जैसे मैं यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ। उसके बाद इंटर के बटन को आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको स्पीड दिखा देगा, लेकिन स्टार्टिंग में आपको स्पीड नहीं देखना है। आपको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे मिनट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा मिनट ड्यूरेशन सेलेक्ट करने के बाद आपको वर्ड को प्रैक्टिस करना है। तो नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा होम रो एंड अपर रो का वर्ड प्रैक्टिस करेंगे हम लोग मिल के। तो ऐसे ऐसे आप प्रैक्टिस करोगे, आप सीखोगे, MS वर्ड पे टाइपिंग करोगे। उसके बाद यहाँ पे आपको 20 मिनट का, 15 मिनट का, 30 मिनट का प्रैक्टिस करोगे। इससे आपका टाइपिंग स्पीड बहुत जल्दी इंक्रीज होगा और बहुत जल्दी आप सीख पाओगे।